कैसे हो आप सभी लोग। आज की इस वीडियो में मैं कुछ साउंड इफेक्ट्स आप लोगों को बताऊंगा, क्योंकि साउंड इफेक्ट के बिना हमारी वीडियोस जो है बिल्कुल अधूरी सी रहती है, मज़ा नहीं आता व्यूअर्स को देखने में। कुछ साउंड इफेक्ट्स के नाम के साथ यहाँ पे शो करूँगा, तो उस वीडियो को देखने के बाद आप लोग ये नहीं कहोगे हमें साउंड इफेक्ट ढूंढने में बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है। तो इस वीडियो को कम्प्लीटली पूरा देख लेना, वीडियो कम्प्लीटली पूरा देख लेना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पे सब्सक्राइब जरूर से कर देना। चले चलते हैं इस वीडियो की शुरुआत